अस्सलाम वालेकुम जी। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बच्चे निकले हैं माशाल्लाह। ये मुर्गी बैठी हुई है और अभी शायद इनके अंदर भी बच्चे होने चाहिए, निकल रहे हैं अभी। ये देखते हैं इनके अंदर है कि नहीं। एक मिनट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह।